नमस्कार, मैं डॉक्टर रीना महाजन, होम्योपैथिक कंसल्टेंट। आज हम बात करने वाले हैं कफ़ के बारे में। बच्चों में सबसे ज़्यादा होने वाली तकलीफ़ रिकरेंट कोल्ड एंड कफ़। बहुत सारे बच्चों के पेरेंट्स कहते हैं कि हमें कफ़ सिरप दे दीजिए, बट ये अंडरस्टैंडिंग कफ़ की जो है वो नहीं हो पाती है डॉक्टर और पेरेंट्स के बीच में। तो सबसे पहले कफ़ का कॉज़ पता होना बहुत ज़रूरी है कि वो किस वजह से हो रहा है। बहुत सारे कॉज हो सकते हैं, रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन स्पेशली, या तो फिर इन्फेक्शन हो सकता है, या फिर रिफ्लक्स की वजह से हो सकता है, या फिर एलर्जेंस की वजह से एलर्जिक कफ हो सकता है, या फिर टाइप्स ऑफ कफ हो सकते हैं जैसे वेट कफ या फिर ड्राई कफ। तो ये जानना बहुत ज़रूरी है कि कफ़ किस तरीके का है। होम्योपैथी में जो है वो लक्षण के हिसाब से, मतलब कफ़ के क्या सिम्टम्स है उसके बेसिस पे मेडिसिन दी जाती है। होम्योपैथिक कफ़ में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ये जो है बच्चों की इम्यूनिटी भी बढ़ाती है और कफ़ में भी रिलीफ देता है। बहुत